कंपनी फैक्ट में आपका स्वागत है दोस्तों। आज हम आपको माइक्रोसॉफ्ट के एक बड़े टेक ओवर के बारे में बताएंगे। माइक्रोसॉफ्ट ने कैंडी क्रश वीडियो गेम बनाने वाली कंपनी को एक्टिविजन ब्लिज़ार्ड को 5.14 लाख करोड़ में खरीदने का फैसला किया है। यह माइक्रोसॉफ्ट के 46 ईयर्स के इतिहास का सबसे बड़ा टेक ओवर होगा। एक्टिविजन ब्लिज़ार्ड्स गेम लाइनअप इंक्लूड कॉल ऑफ ड्यूटी, कैंडी क्रश, वॉरज़र, टैब्लो, ओवरवॉच एंड हर्टस्टोन। डील से माइक्रोसॉफ्ट को एक्टिविजन के 40 करोड़ मंथली गेमिंग यूजर मिलेंगे और इसके साथ ही दुनिया की सबसे पॉपुलर गेम्स पर भी उनका अधिकार होगा। इस डील के बाद माइक्रोसॉफ्ट राजस्व के मामले में चाइना की टेंसेंट एंड सोनी के बाद दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी गेमिंग कंपनी बन जाएगी। डील 30 जून 2023 तक क्लोज होने की उम्मीद है। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बने रहिए कंपनी फैक्ट पर।